हे एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ गुड़ की चाय। बहुत ही आसान तरीका है, बिना फटे हम किस तरह से गुड़ की चाय बना सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे सिर्फ 1 कप चाय बनाना था, तो उसी हिसाब से मैंने पानी डाला है और इसमें हम ऐड कर देंगे चाय पत्ती और कुटा हुआ अदरक। तो स्पून में अदरक लगा था, इस तरह से कर देंगे और थोड़ा सा हम इसे बॉईल होने देंगे सबसे पहले पानी को। इसके बाद हम दूध ऐड कर देंगे। 1/2 कप दूध मैंने लिया है, जितना पानी लिया था उतना मैंने दूध भी लिया है। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से हम बॉईल करके पका लेंगे चाय को। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है चाय में और चाय हमारी जो है पक रही है। इसके बाद चाय को अच्छी तरह से पकाने के बाद हम लास्ट में गुड़ ऐड करेंगे। अगर आप इस तरह से बनाएंगे ना चाय, तो बिल्कुल भी गुड़ की चाय आपकी फटेगी नहीं। ये बहुत ही आसान टिप्स है, सभी को नहीं पता है। बहुत लोग हैं साथ में डाल देते हैं सब और चाय जो है फट जाती है। या तो आप सबसे पहले पानी, चाय पत्ती, गुड़, अदरक ये सब डाल के पकाइए, लास्ट में दूध डालिए। या तो आप इस तरह से कर सकते हैं जैसे मैंने किया है। सबसे पहले चाय पत्ती, पानी, अदरक, दूध को बॉईल कर लीजिए और गैस को ऑफ करने से थोड़ा सा पहले आप गुड़ ऐड कीजिए। इस तरह से करेंगे ना तो चाय आपकी बिल्कुल फटेगी नहीं और टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे जो है मैंने गुड़ लिया है, जितना मीठा आपको पसंद हो उस हिसाब से। तो चाकू से मैंने इस तरह से कर दिया था ताकि अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएंगे। बस अब तुरंत गैस की फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है और इस तरह से स्पून से हम चला देंगे। अब इस स्टेज पे गैस को बंद कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं मेरी चाय जो है बिल्कुल भी नहीं फटी है। आप लोग को मैं दिखाती हूँ, ये देखिए। तो चलिए कप में हम छान लेते हैं इस तरह से। ये तरीका जो है मेरा सीक्रेट तरीका है, आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अभी बहुत लोगों को नहीं पता है गुड़ की चाय बनाने की आसान सी टिप्स। तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा होगा, गुड़ की चाय पसंद आई होगी आप लोग को, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो के साथ आप जुड़े रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।